टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त मैं बच्चे को बुला रहा हूँ अपने पास टाइपिंग के लिए। नसीर वल्द शबीर हसैन। नसीर बेटा रेडी है तो आप आ जाएं। आ जाएं, शाबाश शाबाश। बुक्स ले आए बेटा, अपनी बुक्स किधर है? एक मिनट जी। नसीर जो है वो बुक्स लेने के लिए चला गया है। नसीर जो है वो एक बाजू से ही लिखता है। शाबाश बेटा शाबाश। आ जाए, मुझे दे यहाँ पे करें जहाँ ठीक है। टाइपिंग वाली जी आ रहे हैं। शाबाश बेटा। पहले पिछले टेस्ट में क्या स्पीड थी आपकी? 24 थी। अच्छा चलें ठीक है, कोई बात नहीं। 24 जो है वो अज़ाफ़ी नंबरों के साथ थी या उसके बगैर? अज़ाफ़ी नंबरों के साथ। अज़ाफ़ी नंबरों के साथ 24 एक्स्ट्रा नंबरों के साथ 24 एक्स्ट्रा नंबरों के साथ 34 थी। 34 ही गेन किया करें ना, आपको 24 ना कहें, 34 ही उसको जो है वो कहेंगे। जो एडवांटेज है कि आपको हर जगह इंशाल्लाह जो है वो मिलेगा। अब आपकी प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस तो हाँ जी टॉप रो पे है। अब ज़्यादा दूसरा टेस्ट है। हाँ जी है प्रैक्टिस कर दे देंगे टेस्ट है, लेकिन मैंने 2 दिन प्रैक्टिस नहीं की। चलो बेटा खैर टेस्ट तो देना जो भी है वो जो है। चले ठीक है ठीक है ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, 1 मिनट रुक जाएं। मुझे बता दें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फाइल को क्या कहते हैं? बनी हुई फाइल को डॉक्यूमेंट्स कहते हैं। वर्ड में बनी फाइल डॉक्यूमेंट के अंदर सीवी लेटर वगैरह लेटर वगैरह। चलें बिल्कुल ठीक है। तहरीरी सारा काम वर्ड में ज़्यादा करते हैं, ज़्यादा डॉक्यूमेंट चीज़ें होती हैं। बैठे फिर अपने जो है वो कंप्यूटर पे और देखेंगे क्या जो है वो लॉन्ग पे आपकी होगी प्रैक्टिस। उंगलियाँ जो है वो उंगलियों पे रखने के बाद रीसेट करना। वैसे ये तो ही था, सेटिंग हुई हुई थी इसकी, सारा कुछ जो है वो ठीक है। बस लॉन्ग पे आना। यस शाबाश। स्टार्ट करें जी। फिर जो है वो दिखाएं कि क्या जो है वो नसीब का स्कोर है। शाबाश मेरा बेटा, बिल्कुल फ्री हो गया। ज़्यादा टाइम लगाएगा है। वेरी वेल बेटा शाबाश।
आगे सर। यस कंप्लीट हो गया है। हाँ जी शाबाश 22। हाँ जी वेरी गुड, ठीक है बेटा। इसके बाद जो है वो 10 आपको अजाफी नंबर हम देंगे। 22 की बजाय हम 32 जो है वो यहाँ पे लिखेंगे। 32 ओरिजिनल जो है वो आपके 22 ही रहेंगे, 10 नंबर अजाफी होंगे। बेटा थोड़ा बेटर होना चाहिए था, पिछली दफ़ा जो है वो ज़्यादा था। अच्छा, मिस्टेक्स आपसे कितनी हुई हैं मुझे ये बताएं। 4 अच्छा जी, जो तशखीस आपका है 4 मिस्टेक्स हैं, फिक्स हैं, तो वो जो है वो अगर चाहें तो इसमें और एक नंबर माइनस हो सकता है, क्योंकि मुझे लगता है कि मिस्टेक आपकी करेक्ट भी नहीं होगी, लेकिन चलें ठीक है बेटा, आप चले जाएं। दूसरे बच्चे को जो है वो बुलाते हैं। नसीर का स्कोर जो है वो हमने यहाँ पे पेश कर दिया है।